कफ सिरप केस में आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में आज कांग्रेस की तरफ से बड़ा प्रदर्शन किया जाएगा। पूरे प्रदेश में कैंडल मार्च कांग्रेस पार्टी निकालेगी। स्वास्थ्य मंत्री के इस्तीफे की मांग देखिए, इससे पहले भी कांग्रेस की तरफ से की जा चुकी है। सड़कों पर उतरे थे कांग्रेस के कार्यकर्ता और उस दौरान भी हल्ला बोला गया था हाथों में बैनर पोस्टर लेकर। और आज एक बार फिर से स्वास्थ्य मंत्री के खिलाफ ये हल्ला बोला जाएगा, क्योंकि लगातार इस्तीफे की मांग की जा रही है। स्वास्थ्य व्यवस्था पूरी तरह से चरमराई हुई है, लोगों को इलाज मुहैया नहीं हो पा रहा है, डॉक्टर्स है नहीं। इसके अलावा कफ सिरप एक बड़ा मुद्दा अब ये मुद्दा रहने वाला है, जिसको लेकर एक बार फिर से कांग्रेस आज हल्ला बोल करेगी सड़कों पे उतर के। तो देखिए, मध्य प्रदेश में कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद कांग्रेस ने मध्य प्रदेश सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। आज पूरे प्रदेश में कांग्रेस सरकार के खिलाफ कैंडल मार्च निकालेगी और प्रदर्शन करेगी, और ये प्रदर्शन सभी जिलों और ब्लॉक में एक साथ आयोजित किए जाएंगे। कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने इसकी जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि प्रदर्शन में स्थानीय नेता, कार्यकर्ता और आम नागरिक शामिल होंगे। कैंडल मार्च के माध्यम से पार्टी मासूम बच्चों को श्रद्धांजलि भी देगी। अब देखिए कांग्रेस की मांगे क्या है, अब ये भी जान लीजिए। तो कफ सिरप कांड को लेकर कांग्रेस की प्रदेश सरकार से कई तरह की मांगे हैं। स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला का इस्तीफा कांग्रेस चाहती है। कोल्ड सिरप जैसी जहरीली दवाओं पर स्थायी प्रतिबंध भी कांग्रेस चाहती है। सभी प्रभावित क्षेत्रों में व्यापक मेडिकल जांच अभियान चलाया जाए। इसके अलावा पीड़ित परिवारों को पर्याप्त और न्यायोचित मुआवजा दिया जाए, इसकी भी मांग कांग्रेस कर रही है। जांच में पारदर्शिता और जिम्मेदार अधिकारियों पर सख्त कार्रवाई हो, यह भी कांग्रेस की प्रमुख मांगों में से एक है। तो ये तमाम वो मांगे हैं जिनको लेकर सड़कों पर आज एक बार फिर से कांग्रेस उतरेगी और सरकार के खिलाफ, स्वास्थ्य महकमे के खिलाफ यहां पर हल्ला बोला जाएगा। एक तरफ स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा कांग्रेस चाहती है, इसके अलावा और ये जो जांच है वो पारदर्शिता के साथ हो, ये भी कांग्रेस चाह रही है। नितिन ठाकुर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता जुड़ गए हैं, सीधा रुख नितिन का करेंगे, जानकारी लेंगे। नितिन, एक बड़ी तैयारी कांग्रेस की है। आज एक बार फिर से कांग्रेस के कार्यकर्ता है वो सड़कों पर उतरेंगे और सरकार को घेरने की कोशिश। कफ सिरप से जिस तरह से मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत का जो है वो हम लगातार देख रहे हैं, खासकर कि छिंदवाड़ा में, अब उसके लिए हल्ला बोला जाएगा, क्या जानकारी? जी बताना चाहूंगा। जिस तरह से लगातार विपक्ष मध्य प्रदेश सरकार को घेरते हुए नजर आ रही, क्योंकि छिंदवाड़ा में जिस तरह से कफ सिरप के बाद जो मासूम बच्चों की मौत हुई, उसके बाद से कहीं ना कहीं सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है। तो इसी को लेकर अब विपक्ष लगातार हमलावर है। जिस तरह से बताया जा रहा है सूत्रों द्वारा कि राहुल गांधी का भी दौरा मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा हो सकता है। इससे पहले ही कांग्रेस यानी कि पूरे प्रदेश भर में जिला स्तर, तहसील स्तर और ग्रामीण इलाकों में कैंडल मार्च निकाले। जो 20 मासूम बच्चों की मौत हो चुकी है, उनको लेकर दुख व्यक्त कर रही है, लगातार सरकार को घेर रही है। जिस तरह से जीतू पटवारी अब उमंग सिंघार दोनों छिंदवाड़ा पहुंचे थे, जहां पर जो मासूम बच्चों की मौत हुई, उनके परिजनों को साथ धगास बढ़ रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं सरकार की जो लापरवाही देखने को मिली, सरकार की जो कमजोरी साबित हुई है, उसी को लेकर घेरते हुए नजर आएंगे। स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला का इस्तीफे की लगातार मांग कर रही है। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार में जिस तरह से बड़ा मासूमों की मौत हुई है, कफ सिरप की जो कंपनी थी उसको बैन तो कर दिया, भले उस पर एफआईआर भी दर्ज हो गई है, लेकिन कहीं ना कहीं अब सरकार कटघरे में खड़ी होती हुई नजर आ रही है। इसी को लेकर आज प्रदेश भर में कांग्रेस बड़ा प्रदर्शन करने जा रही है। कहीं ना कहीं लगातार जिस तरह से भोपाल से लेकर दिल्ली में जो हड़कंप मचा है कफ सिरप को लेता है, अब वो कहीं ना कहीं मुसीबत बनती हुई जा रही है। और इसी को लेकर विपक्ष ने इस पूरे मुद्दे को भुना लिया है, यानी कि विपक्ष के पास ये बहुत बड़ा मुद्दा मिल चुका है। इसी को लेकर आप देख सकते हैं भोपाल से लेकर दिल्ली में भी जो कांग्रेस के तमाम बड़े नेता हैं वो पूरे कफ सिरप वाले कांड पर सक्रिय नजर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अच्छा नितिन, कितने बजे से इस प्रदर्शन की शुरुआत हो जाएगी, और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि बीजेपी की तरफ से इसको लेकर क्या कहा जा रहा है? क्योंकि देखिए, हम तमाम मंत्री नेताओं को सुन रहे थे, हमने खुद सीएम को भी सुना, वो यही कहते हुए नजर आए कि जैसे ही मामले सामने निकल कर आए हमने तुरंत एक्शन लिया, हमने कमेटियों का गठन किया। अब इसी के साथ ही लगातार हमने कार्रवाई के निर्देश दिए गए हैं इस पूरे मामले पर। लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस इसको लेकर सरकार को घेर रही है, क्या कह रही है सरकार इसको लेकर? हाँ, लगातार सरकार की ओर से जो रिएक्शन आ रहा है, सरकार के मुख्यमंत्री हैं डॉक्टर मोहन यादव, वो खुद मौके पर पहुंचे थे। संवेदनशीलता के सारे जिस तरह से एक दिखाना चाहिए, वो खुद जो पीड़ित परिवार थे उनके घर अलग अलग जाकर मिले थे, लेकिन इसके बाद भी उन्होंने सारे दौरे कैंसिल कर दिए।
लगातार इनका जो स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला वो भी मौके पर वहाँ मौजूद, तमाम जो ऑफिसर है स्वास्थ्य का वो भी वहाँ पर मौके पर पहुंचे थे। लगातार कहीं ना कहीं प्रशासन कार्रवाई कर रहा है, लेकिन भारतीय जी जनता पार्टी ठीक है के नितिन बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए। आप नजर बनाए रखें, आपसे आगे भी जुड़ेंगे, अपडेट्स लेते रहेंगे। बढ़ते हैं आगे, रुक इस वक्त की एक और महत्वपूर्ण जानकारी की ओर करेंगे। मध्य प्रदेश में कफ सिरप से बच्चों की मौत पर एक्शन देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि श्रीसन फार्मा के सभी प्रोडक्ट्स जो है वो जब्त किए गए हैं। कोल्ड ड्रिप सिरप पर बैन के बाद ये बड़ी कार्रवाई है। फार्मा के सभी नमूने जांच के लिए भेज दिए गए हैं। तो मध्य प्रदेश में कफ सिरप से बच्चों की मौत पर लगातार एक्शन देखने को मिल रहा है। अब जानकारी मिल रही है कि श्रीसन फार्मा के सभी जो प्रोडक्ट्स हैं वो जब्त कर लिए गए हैं। कोल्ड ड्रिप सिरप पर बैन के बाद ये बड़ी कार्रवाई इसको कहा जा रहा है। फार्मा के सभी नमूने जांच के लिए भेज दिए गए हैं। तो बड़ी खबर मध्य प्रदेश से इस वक्त की। कफ सिरप से मौत के मामले में जो बच्चों की लगातार मौत के मामले सामने निकल कर आ रहे हैं और अभी भी देखिए बड़ी संख्या में बच्चे ऐसे हैं जो अस्पतालों में भर्ती हैं। कईयों की हालत गंभीर बनी हुई है और इस पूरे मामले में लगातार जांच देखने को मिल रही है। और एक और बड़ी कार्रवाई इस पूरे मामले में, कोल्ड ड्रिप सिरप पर बैन के बाद ये बड़ी कार्रवाई माना जा रहा है। श्रीसन फार्मा के जो है सभी अब जो नमूने हैं वो जांच के लिए भेज दिए गए हैं। बड़ी खबर, श्रीसन फार्मा पर ये बड़ी कार्रवाई। देखना यही होगा कि जो सैंपल्स जो हैं, जो नमूने लिए गए हैं वो टेस्ट के लिए भेजे गए हैं, वो टेस्ट रिपोर्ट में क्या कुछ सामने निकल कर आता है। नितिन ठाकुर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ एक बार फिर से जुड़ चुके हैं, सीधा रुक उनका करेंगे, जानकारी लेंगे। नितिन, क्या कुछ जानकारी इसको लेकर? श्रीसन फार्मा के अब जो सभी प्रोडक्ट्स हैं उनको जब्त कर लिया गया है। एक और बड़ी कार्रवाई इस पूरे मामले में से कहा जा सकता है, क्योंकि कहा जा रहा है कि उसके सैंपल्स भी लिए गए हैं और जांच के लिए आगे भेजे गए हैं टेस्ट के लिए। हाँ जी, जिस तरह से मध्य प्रदेश सरकार लगातार कोल्ड ड्रिप जो सिरप कंपनी है उसके खिलाफ बड़ा एक्शन लिया हुआ, उन्हें 1 दर्जन से अधिक सैंपल लिए हैं जिसको लैब में भेजा गया है। अभी जांच रिपोर्ट नहीं आ पाई है, लेकिन जैसे ही जांच रिपोर्ट होती है तो बड़ा एक्शन जरूर दिखाई देगा। मगर लगातार जिस तरह से मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा से जो दुख वाली खबर आई है जिसमें 20 बच्चे की मौत हो गई, इसके बाद से कहीं ना कहीं सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया था। तो अब लगातार जो सैंपल से लिए जा रहे हैं कफ सिरप को लेकर, पूरे मध्य प्रदेश में ड्रग्स इंस्पेक्टर लगातार मेडिकलों और अस्पतालों में निरीक्षण कर रहे हैं। तो एक कफ सिरप नहीं, ऐसे कई और कफ सिरप हैं जो वितरण किए जाते हैं, तो उन पर रोक लगाने का जिस तरह सरकार ने जो बात कही, तो जो ज्यादा क्वांटिटी में दिख रहे हैं जिनमें कुछ गलत चीजें मिल रही, तो उनको भी बैन करने का प्रयास किया जा रहा है। उन पर रोक लगाने की कार्रवाई लगातार की जा रही है, क्योंकि ड्रग्स इंस्पेक्टर मध्य प्रदेश के तमाम मेडिकल संचालकों को जा रहा है, वहाँ पर देख रहे हैं कौन कौन सा शराब वितरण किया जाता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि 4 साल से कम बच्चों को तो कफ सिरप पर बैन कर दिया और वितरण नहीं करना, ऐसी एडवाइजरी भी जारी की गई है। तो फिलहाल तो यही है कि जो सैंपल लिए गए 1 दर्जन से अधिक उनको लैब में पहुंचे हैं और जैसे ही उनकी रिपोर्ट आती है तो उसके बाद अलग फिर से एक बड़ी कार्रवाई करने की मध्य प्रदेश सरकार तैयारी करेगी। बिल्कुल। अब अच्छा नितिन, ये भी जानकारी दीजिएगा, क्योंकि इससे पहले हमने ये भी देखा था कि जिन डॉक्टर्स की तरफ से प्रिस्क्रिप्शन में इन कफ सिरप्स को ऐड किया गया था, अब उनके ऊपर भी हम देख रहे हैं लगातार कार्रवाई देखने को मिल रही है। यानी कि जांच का दायरा है वो लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अच्छा, ये भी जानकारी दीजिएगा, अब श्रीसन फार्मा के जो सभी प्रोडक्ट्स हैं उनको जब्त किए गए हैं, ऐसे और भी अब जो सिरप्स हैं, जो दवाइयाँ हैं वो मार्केट में अवेलेबल हैं जो हानिकारक है बच्चों के लिए। अब तो क्या उन पर भी आगे जब जांच और आगे बढ़ेगी तो उन पर भी कहीं ना कहीं कार्रवाई हो सकती है? हाँ जी, लगातार जिस तरह से ड्रग्स इंस्पेक्टर जो है वो प्रदेश भर में वो निरीक्षण कर रहा है, क्योंकि कफ सिरप जिस तरह से जो मामला सामने आया इसके बाद से अन्य कंपनियों के कफ सिरप वितरण किए जा रहे थे, कुछ इंदौर से तो कुछ जबलपुर से, ऐसी बड़ी कंपनियां हैं जो वहाँ से जो कफ सिरप वितरण कर रही, तो उनको लेकर भी लगातार कहीं जगह शिकायत मिलती है, तो उनको भी सैंपल लिए जा रहे हैं। मैं लौटती हूँ आपके पास, एक और महत्वपूर्ण जानकारी अपने दर्शकों तक पहुंचा दे इस पूरी खबर से जुड़ी। तो देखिए, छिंदवाड़ा में हो रही कफ सिरप से मौतों का आंकड़ा अब 19 हो चुका है, तो वहीं पूरे मध्य प्रदेश में स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला के दिए गए आंकड़ों के अनुसार 20 हो चुका है। तो वहीं दवा कंपनी के मालिक जो कि 3 दिन से फरार चल रहे थे, उन्हें चेन्नई से गिरफ्तार कर लिया गया है। फरार डायरेक्टर रंगनाथन के ऊपर कल ही पुलिस ने 20,000 का इनाम घोषित किया था। छिंदवाड़ा पुलिस ने एसआईटी टीम गठित की थी जिसका नेतृत्व जितेंद्र जाट
कर रहे थे। तो कंपनी का जो डायरेक्टर है वो भी अब गिरफ्तार हो चुका है। बड़ी जानकारी नितिन हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सीधा रुख उनका करेंगे, जानकारी लेंगे। नितिन, क्या जानकारी इसको लेकर बताया जा रहा है? कंपनी का जो डायरेक्टर है उसको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। अब जानकारी इसको लेकर अपडेट दीजिएगा। हाँ, मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा से जो एसआईटी टीम गठित की गई थी और उसको परसों के दिन चेन्नई भेज दिया गया था। लगातार उनके पास जो उनकी सूत्र जो मिल रहे थे, क्योंकि चेन्नई से जो कंपनी के जो डायरेक्टर थे रंगनाथ जी, वो कहीं ना कहीं फरार चल रहे थे। तो इनको चेन्नई से देर रात में एसआईटी मध्य प्रदेश की ने गिरफ्तार कर लिया है और अभी उनसे वहाँ पूछताछ कर रही है। बताया जा रहा है सूत्रों द्वारा कि 12 बजे के बाद उनको एमपी के लिए लाया जाएगा। एक तरफ जिस तरह से जो बच्चों की मौत हुई, इसके बाद से ये डायरेक्टर जो कंपनी के थे रंगनाथ, वो फरार बताया जा रहा है। पुलिस ने इन पर 20,000 रुपए का इनाम भी घोषित किया था, मगर बिल्कुल एक बड़ी कार्रवाई के तौर पर इसे देखा जा रहा है इस पूरे मामले में। ठीक है नितिन, बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए। और वहीं मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में जहरीले कफ सिरप ने कई परिवारों के मासूमों को छीन लिया। किसी ने अपना इकलौता चिराग खो दिया तो किसी ने अपनी बेटी। बड़े ही आस के साथ माता पिता डॉक्टर के पास गए थे, लेकिन उन्हें क्या पता था कि वही उनकी आस को तोड़ा जाएगा, जिनकी वानगी बनी है जहरीला कफ सिरप। सुनिए उन बेबस माता पिता को कि वो क्या कुछ कह रहे हैं। छिंदवाड़ा में कफ सिरप पीने से 19 बच्चों की मौत हो गई। ऐसा ही एक परिवार हमारे साथ मौजूद है जिनके पिता का नाम है सलमान खान। उन्होंने कैसे इलाज कराया, कैसे बीमार हुई बेटी, आइए बात करते हैं। आपका नाम? मेरा नाम सलमान खान है। कैसे बीमार हुई थी आपकी बच्ची? पहले तो हमें लगा कि भाई नॉर्मली मौसमी बीमारी से बीमार है। सबसे पहले संजीवनी दवाखाना यहाँ पे भादे कॉलोनी में, यहाँ साईं मंदिर के बाजू में, यहाँ पे दिखाया हमने। वो जो मैडम थी उन्होंने भी थोड़ा सा चेक वेक तो नहीं किया, हालांकि उन्हें सिरप दे दिए, उठा के गोली उठा के दे दिए और वो खिलाए पिला से आराम लग गया। हमें लगा कि आराम लग गया है, सुकून हो गया है। फिर वो ऐसे चलते रहा, फिर 2 दिन फिर बुखार आया, ऐसे लगभग 15-20 रोज लगा। फिर एक दिन अचानक चक्कर खा के वो बाथरूम में गिर गई, चक्कर खा के गिर गई। तो फिर उसे उठा के लेके आया, उल्टी भी करी उसने। फिर उसको हमने तुरंत सरकारी अस्पताल में लेके गए, उसे वहाँ भर्ती करे। लगभग 2-2:30 बजे 3 बजे उसका और ज़्यादा सीरियस सी तबीयत हो गई। फिर लगभग 10:30-11 बजे रात को डॉक्टर साहब ने बोल दिए कि भैया ये आपका बहुत ही डिफिकल्ट मामला है, बहुत ज़्यादा ही हमारे हाथ से नहीं है। फिर हमने नागपुर लेके गए उसे और मेडिकल कॉलेज में उसे भर्ती करे। तो वहाँ लगभग उसे 2.5 दिन इलाज चला उसका। कितना खर्चा आ गया था भैया इलाज में? लगभग मैं तो खर्च नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि हमारे भाइयों ने, दोस्तों ने और हमारे ससुर साहब, हमारे सालों ने इसके लिए मदद करे। बच्ची का नाम क्या था, कितने वर्ष की थी? उस बच्ची का नाम आतिया खान था और 7 साल की थी वो। ये थे हमारे साथ आतिया खान के पिता, जिन्होंने इलाज करवाया अपनी बच्ची का, लेकिन बच्ची नहीं बच पाई। और इसके अलावा बच्ची 7 वर्ष की थी और उसकी मृत्यु हो गई। अंकित वाइकर, लाइव टाइम्स के लिए छिंदवाड़ा।